क्या आपको पता है एवरेस्ट दुनिया का एक ऐसा कंटेनर शिप है जो टाइटेनिक से करीब 3 गुना बड़ा है, क्योंकि इसकी लंबाई 400 मीटर है। एवरेस्ट को स्पेशली कंटेनर को ट्रांसपोर्ट करने के लिए बनाया गया है, जो एक बार में लगभग 23,990 कंटेनर को आसानी से लेके जा सकता है, जो कि सच में काफी ज्यादा वेट होता है। और क्योंकि इतना बड़ा कार्गो शिप है तो जाहिर सी बात है कि इसे चलाने के लिए एक बड़े दमदार इंजन की जरूरत होगी। इसी वजह से इस जहाज में 11 सिलेंडर 2 स्ट्रोक डीजल का यूज किया गया है, जो 71,000 किलोवाट एनर्जी प्रोड्यूस करता है। यही कारण है कि यह प्रतिदिन लाखों लीटर फ्यूल कंज्यूम करता है।